तो बच्चों यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये तो है मिनी ट्रैक्टर। वाह, दिल्ली डंपर। और ये देखो, वाह क्या गाड़ी है। हो ये क्या है, ये तो ट्रक है। चलो और देखते हैं। अरे ये भी ट्रक है भाई। अरे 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 अरे, ये क्या हो गया है। अरे बच्चों ये क्या हो गया है, ये तो एक्सीडेंट हो गया है। ओहो, इधर से एम्बुलेंस भी आ गई है और इधर ट्रक वाले ने मार दिया है इस बच्ची के ऊपर। अरे मुझे बचा लो अंकल, बचा लो। अरे बचा तो रहा हूँ। चलो भाई इस गाड़ी को पीछे करो और इसको भी पीछे करो और लड़की को बचाओ सबसे पहले। ओ माई, इसका तो हाथ में चोट आ गया, ये देख लो। ओहो, अरे ट्रैक्टर वाला भी आ गया इधर से भी, इसे दिख नहीं रहा है। क्या बात है भाई। बच्चों ट्रैक्टर को इधर लगाओ। और ये कहाँ है, ये तो ओहो, ये डिलीवरी गर्ल है। यहाँ पर बाइक, ओ छोटी सी कार भी है बच्चों। चलो इसको यहाँ पर बैठाते हैं। ओहो, चलो इधर चलिए देखते हैं क्या। ये क्या है, ये तो रथ है भाई। ओहो, और यहाँ पर बैठा है बिट्टू। ओ माय गॉड, यहाँ पर तो सारे लोग बैठे हुए हैं। ओहो, वाह ये क्या है, ये क्या है भाई, ये बैठने वाला है कोई जुगाड़। चलो इस पर बैठाते हैं इस लड़की को। ओ वाह, इस पर बैठ जाओ। इस पे ये बिठा कर बैठते हैं। ये चलो भाई, इस पर ये गद्दी लगा कर बैठाते हैं इसको। चलो चलो यहाँ पर बैठाओ। ओहो, और इस गद्दी पर बैठा दो। वाह क्या बात। ओहो, ये तो पलट रही है, गद्दी पर नहीं बैठ पा रही है। चलो बैठ गई। इसका सोफा है। अरे यार ये पिस्टल किसने रख दिया यहाँ पर। ताकि यार कोई खतरा तो जानवर से मार सके। अच्छा, सुबह से आती नहीं लौटी है, पता नहीं वो कहाँ चला गया सुबह से। आरती नहीं दिख रही है। अरे नहीं, वो पता नहीं कहाँ बैठी हुई है। आरती यहाँ पर बैठी हुई है सोफे पे, यहाँ पर आरती बैठी हुई आरती है। तुम्हारी मम्मी बुला ली है, चल। और इधर दिखते हैं। अरे यार इधर तो जानवर दिख रहे हैं मुझे इतने। हो ये क्या है, ये तो भाई शेर है। ओ इधर भी जानवर आ रहे हैं भाई, ये देख लो। ओ बच्चों ये क्या है, ये तो चीता है और ये है गेंडा। ओह माय गॉड। ओहो, ये तो डायनासोर है बच्चों। भाग जाओ जल्दी यहाँ से, नहीं तो डायनासोर बहुत खतरनाक जानवर होते हैं, है ना। चलो, अरे यहाँ पर ये बैठी है आरती और इधर सारे जंगली जानवर आ रहे हैं। जल्दी यहाँ से निकलो। हाँ आरती जल्दी यहाँ से निकलो। क्या, अरे जंगली जानवर आ रहे हैं, इधर से भागो जल्दी से। ओहो ओहो, ओ माय गॉड, जंगली, अरे बचाओ बचाओ इसे बचाओ। चलो जंगली जानवर से बचाओ। तो मेरे पास तो पिस्टल पड़ा ही है। चलो सारे जंगली जानवर आ रहे हैं तो इसे मारो भाई। ठिसकियाँ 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 ठिसकियाँ। चलो सारे जंगली जानवर को हमने मार दिया। अरे ये हाथी भी आ गई। चलो सबको हमने मार दिया। अरे आरती को पहले बचा लो भाई। चलो इसे इधर बैठाओ जल्दी से, स्कूटी के पास है ना बच्चों। ओहो, अब तो इतने सारे जानवर, ये जानवर ये देख लो कैसे मरे पड़े हैं। चलो इसे गाड़ी पर लोड करके जंगल की तरफ ले चलते हैं, है ना। ये देख लो आ गई गाड़ी। ओहो, आ गई गाड़ी। चलो इस गाड़ी पर लोड करते हैं इसे, सब जानवर को, है ना बच्चों। चलो इस पर भी लोड करते हैं। ओहो, और लोड कर लोड करो इसे जल्दी, और लोड करके ले चलो इसे जंगल के तरफ। चलो हट जाओ जल्दी से, जंगल के तरफ लेकर जाएं हम। अरे हट जाओ, छोड़ो। चलो भाई। ओहो, ओ हाँ, पार तो हो गई गाड़ी। चलो जंगल के तरफ जाने दो, सारे जानवर गए जंगल के तरफ। चलो इधर क्या है, यहाँ
यहाँ पर बैठी हैं। ओ इसका बाल कैसा हो गया इस लड़की का, गजब हो गया वो तो बाल।